दोस्तों आज हमारे पास आई मारुति सुजुकी इग्निस डीजल। गाड़ी चली है 2 लाख किलोमीटर। अभी तक इसकी टाइमिंग चेन नहीं बदली। इंजन में कट की आवाज़ आना और ब्लैक स्मोक। तो इसकी हमने आज खोली है टाइमिंग चेन और इसको हम करेंगे रिप्लेस। चैन हमने मारुति सुजुकी से मंगाई है और इसके गियर सब बिल्कुल परफेक्ट है। इसमें खाली चैन डालेंगे हम। ये हमने मारुति सुजुकी से टाइमिंग चेन मंगाई है और ये ऑयल पंप पैकिंग दिखाते हैं आपको। ये हमारी नई है। अब करेंगे इसको फिटिंग। टाइमिंग चेन हमारी लग चुकी है। अब बांधेंगे ऑयल पंप, करेंगे स्टार्ट। गाड़ी हो चुकी है हमारी फिट एंड फाइनल। अब करेंगे चेक इसको।